दोस्तों ये बकरी दिन भर इस गड्ढे को खोदते हैं और गड्ढे में एक आम के पेड़ को लगा देती है। फिर रोज आम के पेड़ पर पानी को डालते हैं। धीरे धीरे आम का पेड़ बड़ा होने लगता है और उसमें बहुत सारे पके हुए आम लगने लगते हैं। लेकिन एक दिन एक बंदर पेड़ पर आता है और आम को खाने लगता है। बकरी ये सब देखती है और बंदर को रोकने की कोशिश करती है और बंदर पर चिल्लाती है, लेकिन तभी बंदर बकरी को मारने लगा और घायल कर देता है। अब दोस्तों आगे की वीडियो देखने से पहले अगर आप भी माँ सरस्वती को सच्चे दिल से चाहते हो तो माँ सरस्वती के लिए कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए और साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब दोस्तों बेचारी बकरी रोते हुए पुलिस को फोन लगाती है। पुलिस आती है और बकरी के पैर पर पट्टी बांध देती है और एम्बुलेंस को फोन लगा देती है। फिर उस बंदर को भी पुलिस पकड़कर जेल ले जाती है।